Rajya Sabha lo Kendra Home Mantri Rajnath Singh matladutunnaru ippudu live chuddam. Any member with prior notice can move an amendment for reference of that bill to a select committee, joint committee. Thereafter, both the motion for consideration of the bill and amendment moved thereto for reference of the bill to the select committee are taken up for discussion together. After the discussion is over, first the amendment moved by the member for select committee put to the vote of the House. If it is carried, motion for consideration of the bill is not taken up, but in case the motion for reference to the select committee is negated, the motion for consideration of the bill is taken up. I would like to give a few examples in this regard. On 21st December 2011, the motion for consideration of the Academy of Scientific and Innovative Research Bill 2011, as passed by the Lok Sabha, was moved by the minister in charge of the bill. Thereafter, an amendment for reference of the said bill to the select committee of the Rajya Sabha was moved by some members. This was followed by the discussion on the motion for consideration of the bill and the amendments moved thereto, which lasted for about 2.5 hours. After the discussion, the amendment moved by the members for the reference of the bill to the select committee was put to the vote of the House. As this amendment was negated, motion for consideration of the bill was put to the vote of the House. Similarly, the same procedure was followed in respect of number of bills, such as the Mines and Minerals Development and Regulation Amendment Bill 2015, the Insurance Regulatory and Development Authority Bill 1999, the Foreign Exchange Management Bill 1999, the Prevention of Money Laundering Bill 1999. Thus, it is the well-established practice that both the motion for consideration of the bill and the amendments moved thereto for reference of the bill to the select committee are first taken up for discussion together before putting to the vote of the House. Accordingly, Srimati Kanimoji's amendment for reference of the bill to the select committee will be put to the vote of the House after the discussion is over. Maniya Prabhat Jhaji. Prabhat Jhaji, please apni bahas aaram karein. मैंने स्पष्ट किया कि ऑब्जर्वेशन के संबंध में क्लेरिफिकेशन की प्रक्रिया नहीं है। सभापति महोदय, एक मिनट। माननीय मंत्री, आप सुनिए, आप अपनी सीट पे बैठेंगे तो मैं बताता हूं आपको। अगर आप अपनी सीट पे बैठेंगे तो मैं आपको जवाब देता हूं। प्लीज प्लीज अपनी सीट पे जाइए। प्लीज, थैंक यू प्लीज सर। मिस्त्री जी, एक मिनट। लाए तब बोलिए ना, जरूर आपकी चिंता रखी है, अमेंडमेंट भी लाई रहा है सर। कुछ सदस्यों ने, एक मिनट मिस्त्री जी, एक मिनट सर। कुछ सदस्यों ने जो नॉर्थ ईस्ट आसाम से संबंधित जो समस्या थी उसके बारे में विशेष रूप से ये मांग की और ऑब्जर्वेशन की कि गृह मंत्री राजनाथ सिंह जी आएं और यहाँ पर एक स्टेटमेंट दें। उनकी मांग को मानते हुए श्री राजनाथ सिंह जी आए, और सदन की प्रैक्टिस हमेशा रही है कि जब मिनिस्टर सुओ मोटो स्टेटमेंट देता है, रुकिए भाई, सुओ मोटो स्टेटमेंट देता है तो आप उनसे क्वेश्चन पूछ सकते हैं, पर जब ऑब्जर्वेशंस, एक मिनट, जब ऑब्जर्वेशंस और डिमांड पर होता है तब क्वेश्चंस नहीं होते। मेरा अनुरोध है कि जब सिटीजन अमेंडमेंट बिल आएगा तो जितनी भी आपकी क्वारीज होंगी, जितना भी आपके प्रश्न होंगे, खुद गृह मंत्री उनके जवाब देंगे, ये मैं आपको विश्वास दिलाना चाहता हूं। कृपया बैठ जाइए। अब श्री प्रभात झा, प्लीज। आदरणीय सभापति महोदय, नोटिस। आई विल कम लेटर ऑन, आई विल कम, आई हैव ऑलरेडी क्लियर्ड इट। हाँ प्लीज प्रभात झा। संविधान 124वें के संशोधन विधेयक 2019 के संबंध में मैं अपनी बात यहां रखना चाहता हूं। आदरणीय उपसभापति महोदय, कल यह विधेयक लोकसभा से पारित हुआ और सभी दलों ने एक आवाज में, एक स्वर में इस विधेयक को पारित किया। मैं क्लेरिफाइड इट यहाँ के माध्यम से, अपने माध्यम से, वेट वेट फॉर मिनट, लोकसभा को पारित उस भावना को, लेट स्पीच, बोलते रहो, बोलते रहो, उस भावना को मैं यहां
अपेक्षा करता हूं कि राज्यसभा भी उसी भावना से इस विधेयक को सुनेगा और समझेगा। महोदय, मई का महीना था और 2014 सन, प्रधानमंत्री जी संसद में आए थे और उन्होंने अपना माथा इस लोकतंत्र के मंदिर में झुकाकर यह कहा था और उनका पहला भाषण इस सेंट्रल हॉल में हुआ था और उसमें उन्होंने कहा था कि मेरी सरकार गरीबों के लिए काम करेगी और करती है। साढ़े चार साल लगातार गरीबों के लिए काम करने वाली सरकार का नाम है नरेंद्र मोदी सरकार। एक क्षण, एक पल, एक मासा उन्होंने बिना गरीबों को देखे कोई काम नहीं किया है। महोदय, परसों जब कैबिनेट में ये पास हुआ और हम जब सदन में आए तो सदन में जब पत्रकारों ने घेरा हमें और एक बात जब कहा तो हर पत्रकार के चेहरे पर वो उल्लासित मन था जब हम कॉलेज में पढ़ते थे और उस समय एक सवाल हुआ करता था कि भाई कब आएगा आरक्षण, हम लोगों का क्या होगा। सामान्य वर्ग के गरीब लोग अक्सर ये चर्चा करते थे लेकिन वो सपना उस किसी सरकार ने पूरा नहीं किया। मैं बधाई देना चाहता हूं उस गरीब चाय बेचने वाले परिवार से आने वाले नरेंद्र मोदी को जो पिछड़े समाज से आते हैं और उन्होंने आज भारत के अग्रे समाज की चिंता की है और सबको ये बताया है कि वो सिर्फ बोलते नहीं हैं, जो कहते हैं कि सबका साथ सबका विकास वो करके दिखाने वाले व्यक्तित्व का नाम है नरेंद्र मोदी। देखिए, विरोध के लिए विरोध करना, मैं निवेदन करना चाहता हूं, प्लीज देखिए विरोध के लिए बनाए रखें, चर्चा होने दे, पूरा देश देख रहा है। विरोध के लिए विरोध मत करिए, आप भी अपनी बात कहेंगे उसी प्रकृति से। मैं फिर कहना चाहता हूं, ये जलन भी इसकी ही साबिती है। देखिए क्या हुआ, जब ये विधेयक आया सब अवाक रह गए, ये क्या हो गया। किसी ने कहा, सुनिए सुनिए, अरे सुन तो लीजिए, मैं अब सुना रहा हूँ आपको। मिस्टर झा, तो राफेल मिस्टर झा कुछ नहीं दिखता है। मिस्टर झा, आपके संबोधित करा देता हूँ मैं इसी भाषण में आपको। मिस्टर झा, चेयर को देखकर आप संबोधित कर रहे। एक छोटा बच्चा था 2 साल का, वो अपने पापा मम्मी से कहता था बार बार, मुझे हाथी पे चढ़ा दो, मुझे हाथी पे चढ़ा दो। सुनिए सुनिए, अब हुआ क्या, आप देखकर बात करें, हुआ क्या, वो 2 साल के बच्चा हाथी पे चढ़ नहीं सकता था तो बार बार जिद करे तो हाथी ले आया गया। अब वो चढ़ नहीं पा रहा था तो हाथी ने अपना पहला पैर जैसे ही उठाया, सहानुभूति से उस बच्चे को लोगों ने हटा लिया। सुबह शाम सपने में राहुल जी को सिर्फ राफेल राफेल, क्यों नहीं हिम्मत है कि इस विधेयक पर बोलने आते हैं, आइए सामने और बोले इस विधेयक। आप अपनी जगह बैठे रहे, आपको भी कहने का मौका मिलेगा, आपको भी कहने का मौका मिलेगा। आज आप अपना अपना घोषणा पत्र निकालिए। भारत के सभी राजनीतिक दलों ने, एक मिनट, भारत के सभी राजनीतिक दलों के मैनिफेस्टो में ये लिखा हुआ है कि गरीबों को, एक मिनट आनंद जी कुछ कहना चाहते हैं, आर्थिक रूप से टूटे व्यक्तियों को आरक्षण व्यवस्था का प्रश्न। एक मिनट, एक मिनट, मेरा एक व्यवस्था का प्रश्न है। नियमावली में ये स्पष्ट है कि कोई भी सदस्य जो इस सदन में अपनी बात कहेगा वो किसी दूसरे सदन के सदस्य के बारे में ना तो आलोचना कर सकता है ना कुछ कह सकता है। तो जो इन्होंने कहा है राहुल गांधी जी के बारे में, उसको कार्रवाई से तुरंत निकाला जाए। वो गौर करेंगे हम लोग, निकाला। और मैं सबसे आग्रह करना चाहूंगा, निकाला जाए, मैं सबसे आग्रह करना चाहूंगा,
को निकाला जाए। मैं सबसे आग्रह करना चाहूंगा कि आपकी इस बात का लोग ध्यान रखे, हर पक्ष ध्यान रखे आनंद शर्मा जी। और अगर जो आप व्यवस्था की बात कर रहा हूँ, आप जो व्यवस्था की बात उठा रहे हैं, अगर वो प्रक्रिया सही है तो उसका अनुपालन हम देखेंगे करेंगे। वो क्या देखेंगे? देखिए सदन आप चला रहे हैं, सदन आप चला रहे हैं। मैं आश्वस्त करता हूँ अगर विफल होगा तो हम देखेंगे उसको, निकाला जाएगा, देखेंगे नहीं निकाला जाएगा। भी पार्टी है जाएगा ठीक है, आपने कहा निकाल देंगे। चले सारे मैनिफेस्टो में ये लिखा हुआ है कि हम गरीबों को, आर्थिक रूप से कमजोर व्यक्तियों को आरक्षण देंगे। आज भारत में देश का पहला प्रधानमंत्री है, कृपया बैठकर अपनी बात कहें, आज भारत का पहला प्रधानमंत्री है जिन्होंने सिर्फ अपनी मैनिफेस्टो नहीं, आप सभी के मैनिफेस्टो की भावना की कद्र करते हुए गरीबों के आरक्षण का विषय उठाया। कृपया बैठकर बात सुने, अपनी जगह से न बोले, कृपया शांति बनाए रखें। बहुत महत्वपूर्ण बिल पर हम सब चर्चा कर रहे हैं, ये सही नहीं है। आपकी बात रिकॉर्ड पे नहीं जा रही है, आपको सिवाय आपकी बात रिकॉर्ड पे नहीं जाएगा। आप बोले, आप चेयर को देखें, इधर आप देखें। मैं उपसभापति जी निवेदन करना चाहता हूं बहुत।